हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। ये हमारे हॉस्पिटल का वॉशरूम है ऊपर, जो कि हमारा रूम से अटैच्ड है। 3 दिन हम हॉस्पिटल में आए नहीं, और जब आज आकर देखते हैं तो हमारा जो टूथब्रश का स्टैंड था उसमें एक चिड़िया ने घोंसला बना लिया, जो कि काफ़ी प्यारी सी चिड़िया है। हम इसको अपनी ज़ुबान में बुलबुल कहते हैं। और इसने घोंसले में 3 अंडे दे दिए, तो हमने इसके लिए खाने का और पानी पीने का पूरा इंतज़ाम कर दिया, ताकि चिड़िया को कोई परेशानी ना हो, वो अपने आगे के प्रोसेस को कंटिन्यू रख सके और उसके स्वस्थ और अच्छे बच्चे निकले अंडे से। तो गाइज़, अगर आपको चिड़िया का व्लॉग आगे कंटिन्यू देखना है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।